स्टोरी टाइम एक दिन समंदर की गहराइयों में एक खूबसूरत मरमुड जिसका नाम सीलिया था अपनी जादुई दुनिया में खुशी से रह रही थी सीलिया की दम पानी में रंगों की मानंद चमकती थी और उसके गहरे नीले बाल समंदर की लहरों में रक़स करते थे वो समंदर के राजों से वाकिफ़ थी और उसकी जादुई ताकतों से क़ुदरती आफात से बचाव करने में मदद देती थी सीलिया का एक ख़ास काम था वो समंदर के तमाम जानदारों की हिफ़ाज़त करती थी इसकी जादुई ताक़तें इसे समंदर की हर हरकत और इसमें बसने वाले जानवरों की हालत से आगाह करती थीं एक दिन समंदर की गहराई में कुछ अजीब सी हरकत हुई समंदरी मख़लूक परेशान नज़र आएं और सीलिया ने फ़ौरन इसका पता चलाने का फ़ैसला किया सीलिया अपने जादुई कमरे से बाहर निकली और समंदर की सतह की तरफ रवाना हो गई इसकी जादुई ताकत ने इसे रास्ता दिखाया और वो एक गमगीन जजीरे की तरफ बढ़ी जहां समंदर का पानी खराब हो चुका था और मछलियां बेहाल हो रही थीं जब वो जजीरे पर पहुंची इसने देखा कि वहां एक बेजार जादूगर जूरा आकर समंदर के पानी में जादू की ताकत डाल रहा था ताका समंदर को खुश्क कर सके सीरिया ने फौरन अपनी जादुई ताकतों को इस्तेमाल किया और जूरा को चैलेंज किया जूरा हंसा और कहा तुम मुझे नहीं रोक सकोगी मरमुड मैंने समंदर के पानी को सिखा दिया है लेकिन सीलिया ने दिलेरी से जवाब दिया समंदर की ताकत तुम्हारी जादूगरी से कहीं ज्यादा है और मैं इसे बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हूं सीलिया ने अपने हाथ में नीला गारह पकड़ा जो उसकी सबसे बड़ी जादुई ताकत थी और उसका रोशनी से भरपूर लहरा हुआ हल्का बनाते हुए समंदर के पानी में तवानाई डाली इसकी जादुई ताकत ने समंदर को ताकत वापस दी और जूरा की जादूगरी को शिकस्त दी जूरा गुस्से में आकर वहां से भाग गया और समंदर की जिंदगी दोबारा मामूल पर आ गई समंदर की मखलूक सीलिया का शुक्रिया अदा करती रही और सीलिया ने अपनी जादुई दुनिया की हिफाजत की कसम खाई इसके बाद वो वापस अपने जादुई जजीरे पर गई जहां इसकी कहानी हमेशा याद रखी जाएगी सीलिया जानती थी कि जब तक वो और समंदर के जानदार एक दूसरे के साथ है वो किसी भी चैलेंज का मुकाबला कर सकते हैं इसने हमेशा अपनी जादुई दुनिया की हिफ़ाजत करने की कस्म खाई ताका समंदर की जादुई खूबसूरती हमेशा कायम रहे और यूं सीलिया का जादुई सफ़र हमेशा जारी रहा क्योंकि इसके दिल में समंदर की मोहब्बत और उसकी हिफ़ाज़त का अहद था